चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटेड। ये है मेरे पास देखिए हीरो कंपनी का स्मार्ट 110 सीसी बाइक है। और इस क्लाइंट एंड कस्टमर का कहना है कि बाइक जब से सर्विस हुआ तब से पीछे से थोड़ा थोड़ा करके बबलिंग मार रहा था, लेकिन इस पर ध्यान नहीं दे रहा था। और देखिए 2-4-10 रोज में चलते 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 क्या कि बाइक का रियर वाले व्हील का जो एक्सल है ऑटोमेटिक खुल गया, यानी रियर व्हील खुल गया है। व्हील खुलने के प्रॉब्लम से देखिए क्या क्या प्रॉब्लम, कि एक्सल जो है ये अचानक खुल गया। चलते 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 अचानक एक्सल खुल गया, बिल्कुल खुल चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए बोल्ट जो है बिल्कुल खुल गया है। और यहाँ पे ग्रीस प्रॉपर अभी देखिए ग्रीस अभी यहाँ पे लगा ही है, देखिए ग्रीस प्रॉपर लगा, क्योंकि सर्विस हुआ 4 से 5 रोज हुआ होगा, इस क्लाइंट एंड कस्टमर का कहना है। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में बतला सकते हैं कि सर्विस के बाद ये बाइक में थोड़ा थोड़ा बबलिंग मार रहा था। बबलिंग इस प्रॉब्लम से मार रहा था क्योंकि बाइक का एक्सल वाला नट है प्रॉपर मैकेनिक ने टाइट नहीं किया था। अब इसमें मैकेनिक का लापरवाही देंगे या क्लाइंट का लापरवाही देंगे, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बतला सकते हैं। अब आप लोग कमेंट में बतलाइए कि बड़ा हादसा होने से टल गया। अगर अचानक नट बिल्कुल खुल करके बाहर निकल जाता, उसके बाद होता कि एक्सल बाहर निकल जाता इस तरफ से और बाइक हमारा एक्सीडेंट हो जाता। इससे क्लाइंट को कहीं ना कहीं नुकसान है। और एक्सल बोल्ट ढीला होने के प्रॉब्लम से देखिए बाइक का जो कपलिंग रबर देखिए टूट टूट करके किस तरह से बाहर निकल रहा है। आप यहाँ पे देखिए कपलिंग रबर देख रहे हैं किस तरह से टूट टूट करके बाहर निकल रहा है। कपलिंग रबर टूटा है, उसके बाद ही बाइक से खटखट खटखट का साउंड आया है। यहाँ पर जो ड्रम में एक रबर लगता है कपलिंग रबर, जिसको हम लोग पुश रॉड रबर बोलते हैं, वो रबर टूट गया। उसके प्रॉब्लम से व्हील जो खटखट खटखट का साउंड आया, तब क्लाइंट को जाकर के पता चला कि बाइक में रियर से कोई प्रॉब्लम है। और मेरे वर्कशॉप पर आया तो हमने देखा कि यार इसका एक्सल बोल्ट खुला है। तो क्लाइंट ने खुद बतलाया कि सर्विस टाइम से ही बाइक ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा करके बबलिंग मारा था, बट हम इस पर ध्यान नहीं दिए। उसके बाद 1-2 बार मैकेनिक के पास गया तो बोला कि ऑटोमेटिक वो सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पे भी लापरवाही को उस टाइम भी अगर चेकअप कर लेता तो प्रॉपर एक्सल नट टाइट कर देता तो इतना नुकसान नहीं होता। अंत तक बने रहिएगा। अभी तक इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब देखिए बाइक का हम व्हील को ओपन कर लिया और देखिए यहाँ पे कुछ रबर जो है देखिए किस तरह से बिल्कुल बुरी कंडीशन में टूट गया है। देखिए अब आप ही लोग कमेंट बॉक्स में बतलाइए, क्योंकि देखिए आप यहाँ पे किस तरह से बिल्कुल टूट चुका। और ये नतीजा हुआ है बाइक का एक्सल बोल्ट ढीला होने के प्रॉब्लम से। हो सकता है एक्सल बोल्ट मैकेनिक से छूट गया हो टाइट करना, या भूल गया हो। तो फ्रेंड्स देखिए मैं आपको मैकेनिक होने के नाते समझा रहा हूँ, आप अपने दिल पे सबसे पहले अगर आप मैकेनिक वीडियो देख रहे हैं तो इस बात को दिल पे नहीं लीजिए कि अगर आप मैकेनिक का बुराई कर रहे हैं। मैं किसी भी मैकेनिक का बुराई नहीं कर रहा हूँ। क्लाइंट का कहना था कि बाइक सर्विस हुआ है। और यहाँ पे आप लोग लाइव प्रूफ भी देख रहे हैं, देखिए व्हील को बाहर निकाल रहे हैं। व्हील में आप लाइव प्रूफ देख रहे हैं कि यहाँ पे ग्रीस प्रॉपर नया डाला हुआ है। सर्विस के 1-2 रोज के बाद बाइक थोड़ा पीछे से बबलिंग मारने लगा, तो क्लाइंट गया फिर से उसी मैकेनिक के पास, बोला कि बाइक बबलिंग मारे, तो बोला कि एयर कम होगा टायर में, एयर प्रॉपर डाल दिया, बोला कि सही हो जाएगा। फिर 1-2 रोज के बाद व्हील से खटखट का साउंड आने लगा। फिर चौथे एंड 5वें रोज आकर के कपलिंग रबर बाइक का टूट टूट करके बाहर निकलने लगा, उससे काफ़ी अधिक साउंड आने लगा। क्योंकि कपलिंग रबर जैसे टूट जाए तो यहाँ पे व्हील में जो एक ठोकर दिया है, इससे ये टच करने लगा, जो यहाँ पे स्पोकेट है वो जैसे टच करेगा तो गट घट घट का साउंड आएगा रियर से। फिर क्लाइंट एंड कस्टमर ने मेरे वर्कशॉप पे आया और बोला कि रियर से व्हील से साउंड आ रहा है। तो हमने बाइक को टेस्ट ड्राइव लिया तो बाइक काफ़ी ऐसे ऐसे होने लगा, क्योंकि बाइक का रियर वाले व्हील का बोल्ट बिल्कुल खुल चुका था। अब बाइक का व्हील का जो बोल्ट है एक्सल बोल्ट है, तो फ्रेंड ये जो एक्सल नट है, ये एक्सल हो गया, ये एक्सल नट है, ये एक्सल नट अचानक खुल गया हो या मैकेनिक टाइट करना भूल गया हो, ये मैं नहीं बतला सकता। बट ये नहीं एक्सल का गुना खराब है, नहीं ये बोल्ट का गुना खराब है। मुझे लग रहा है कि एक्सल का बोल्ट ढीला रह गया होगा। इसलिए आप जब भी बाइक का रिपेयर करते हैं, कोई भी काम करते, चेन टाइट ही करते हैं, तो अपने काम पे फोकस करके चेन टाइट कीजिए। चेन पे प्रॉपर फोकस कीजिए कि एक्सल का बोल्ट ढीला और नहीं रह गया, चेन एडजस्टर का बोल्ट ढीला नहीं रह गया, चेन प्रॉपर टाइट हुआ है नहीं। ये सब अपने काम पर फोकस कीजिए। जो नट को टाइट करते, जो बोल्ट को टाइट करते, उस पर ज़्यादातर फोकस कीजिए और उस काम को प्रॉपर अच्छा से आप कीजिए। चलिए फटाफट से हम कपलिंग रबर को चेंज करते हैं। बाकी इस वीडियो से आप लोगों को अगर कोई भी मेरे बात से ठेस पहुँचे तो इसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिएगा। फटाफट से हम कपलिंग रबर को चेंज कर लेते हैं। ये पुराना वाले कपलिंग रबर था, पुराना वाले जो कपलिंग रबर था इसको खोल करके बाहर निकालें, क्योंकि आधे आधे कटा है। और चलिए इसमें प्रॉपर हम बिल्कुल ब्रांड न्यू कपलिंग रबर डाल देते हैं। और ये स्टील बर्ड का कपलिंग रबर है, बहुत ही अच्छा कंपनी है। स्टील बर्ड का प्रॉपर कपलिंग रबर अच्छा चलता है।
और व्हील को चलिए फटाफट से बाइक में स्टार्टिंग कर लेते हैं, उसके बाद आपको व्हील को टाइट करके दिखलाएंगे। तो फ्रेंड्स ये नया कपलिंग रबर डाल कर व्हील को हम लोग प्रॉपर स्टार्टिंग कर लिए। और यहाँ पे देखिए बोल्ट पुराना ही है, ना ही बोल्ट को हम चेंज किया, ना ही एक्सल चेंज किया, प्रॉपर ये टाइट भी होगा। और यहाँ पे जो पहले काफ़ी गैप दिखा देता है, गैप भी बिल्कुल रिमूव हो गया। एक होता है कि अगर बाइक में जो हाफ एक्सल लगता है, हाफ एक्सल गलत फिट कर देंगे तो वो भी एक कपलिंग रबर बार बार कटेगा। लेकिन हाफ एक्सल बाइक का चेंज ही नहीं हुआ था, वो क्लाइंट खुद बदला, हाफ एक्सल चेंज नहीं हुआ था। बाइक में जो कपलिंग रबर कटने का प्रॉब्लम था, वो एक्सल बोल्ट ढीला रहने का प्रॉब्लम था, कपलिंग रबर बार बार कट रहा था। मैं आप लोगों को एक ही सजेस्ट करूंगा, अगर आपको लग रहा है कि बाइक में कोई प्रॉब्लम आ रहा है सर्विस के बाद, अब तुरंत मैकेनिक को बोलिए कि प्रॉपर अच्छा से चेकअप करने के लिए। तो मैं एक्सल बोल्ट प्रॉपर टाइट है, उसके बाद भी बार बार कपलिंग रबर कट रहा है। इसके लिए हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में।